हेलो स्टूडेंट्स। अभी 22 जुलाई को रेलवे बोर्ड ने फार्मासिस्ट की 120 वैकेंसीज को अप्रूव कर लिया है और जल्दी ही आप सबको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। और इन वैकेंसीज में आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में भी शायद चेंज देखने को मिलेगा और ओनली जो बी फार्म ग्रेजुएट्स है और फार्म डी ग्रेजुएट्स है वही शायद अप्लाई कर पाएंगे। पहले डी फार्म भी एलिजिबिलिटी में था, डिप्लोमा इन फार्मेसी, लेकिन अब वो रिमूव हो जाएगा इस नोटिफिकेशन से। तो बाकी देखते हैं जब नोटिफिकेशन आएगा। और जो भी एलिजिबल है इन पोस्ट्स के लिए पढ़ते रहिए, आप मेहनत करिए, डेफिनेटली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी जहां मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं वो मैं डेफिनेटली करूंगा। तो मिलते हैं अगले शॉट में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।